सुन रहा हूँ कल सरसंगत मैं सुन रहा हूँ कल सरसंगतल चालक राव भागवत जी ने भी यही बात कही लोक सेवक को अहंकार नहीं होना चाहिए लोक सेवक को अहंकार नहीं होना चाहिए लेकिन 10 साल में हमने देखा इस देश में सिर्फ अहंकार ही अहंकार है अहंकार है ईर्षा है बदले की राजनीति है मिस यूज ऑफ पावर है और ये सब बीजेपी की मातृसंस्था आर एस एस देखता रह गया दस साल में हम सभी लोगों ने आर एस एस से बहुत उम्मीद रखी थी आर एस एस के लोग प्रमुख तो लोग निर्भयता से सामने आएंगे और ये बदले की अहंकार की राजनीति को रोकने की कोशिश करेंगे इस देश की जनता की उम्मीद थी हमारे जैसे जो विपक्ष के लोग हैं उनकी भी उम्मीद थी लेकिन नहीं हुआ जब आपातकाल आया था 1975 में इंदिरा जी ने तो बाला साहेब देवरस आर के सरसंघ चालक थे और सरसंघ चालक ने उस तानाशाही को उस वक्त विरोध किया था और उनको जेल में डाला गया था क्या हम भूल नहीं सकते इस देश के लोकतंत्र बचाने में आरएसएस के कुछ नेताओं का हमेशा योगदान रहा है वो जेल भी गए लेकिन 10 साल में हमने बहुत विपरीत देखा जरूर अहंकार को अगर किसी ने रोका है वो जनता ने रोका अहंकार की राजनीति को जनता ने रोका हमें है हमें यह अपेक्षा है आर एस एस आने वाले दिनों में आपका यही रुख रहेगा और जो सत्ता पर बैठा है अहंकार की शिरोमणि आप उनको जल्दी ही उस सत्ता से दूर करने की कोशिश करेंगे हमें विश्वास है कि आप ये कर सकते हैं देखिये देवाचा न्याय काय आम्ही जनतेला जनार्दन म्हणतो जनता जनार्दन यही भगवान है यही लोकतंत्र का भगवान है सब कुछ है अगर आपने भगवान के सामने जो चोरी की है कुछ सीटों की लगभग तीस से ज्यादा ऊपर सीटें ऐसी है जहां बीजेपी हार गई है दरा धमका कर इलेक्शन ऑफिसर को आपने उस पर विजय प्राप्त किया है वो तो कोर्ट में मामला जाएगा तो बीजेपी पूरी तरह से हार गई है मोदी जी हार गए हैं, अमित शाह हार गए हैं, वाराणसी में नरेंद्र मोदी हार गए हैं। और भगवान सब देख रहा है आप अयोध्या हरे आप चित्रकूट हरे आप प्रभु श्री राम की भूमि नासिक में हरे आप रामेश्वरम में हरे आप रामटेक में हरे जहां जहां प्रभु श्री राम का वास्तव्य रहा वो सभी पवित्र भूमि पर अहंकार का पराभव हुआ है रावण अहंकारी था इसलिए प्रभु श्री राम ने रावण का पराभव किया उनका वध किया आज वही अहंकार राम के नाम पर चल रहा था जनता ने अहंकार को रोक दिया है पूरी तरह से पराजित नहीं हुआ है वो काम आरएसएस को करना पड़ेगा अच्छा दे तो दे। देखिये उनकी पार्टी है गुलाम ज्यादा आवाज नहीं उठा सकते गुलाम जो होता है किसी पार्टी का आश्रित होता है जब ब्रिटिश का ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकार थी तो सभी राजे राजवाड़े उनके गुलाम थे इसे हम मराठी में मांडलिक बोलते है सभी उनके चाकरी में थे उनके सेवा में थे जो तनख्वाह उनसे मिलती थी उस पर खुश थे इंदिरा गांधी ने तनख्वाही बंद कर दी अब ईस्ट इंडिया कंपनी गुजरात तो है अब उसके जो आश्रित राजा है सब चाहे एक शिंदे हो चाहे अजीत पवार हो चाहे और कोई हो वो तो अभी कहाँ से आवाज उठाएंगे वो तो आश्रित है ये तो ईडी सीबीआई की फाइलें आपकी खुल जाएगी आप चुप बैठिए बीएसपी ने भी अब आर की तरह नाराजगी दिखाई है इस पर ये कैसे हुए कि 10 करोड़ रुपए वक्त को देने का जो फैसला लिया है सरकार ने अगर वो पीछे नहीं देती है तो हम तीव्र आंदोलन करेंगे कर तो लीजिए आपको किसने रोका है आपको किसने रोका है या आपकी सरकार है आपने सरकार लाई है तो गवर्नमेंट ने रीअपॉइंट किया है अजीत डोवाल को और मिश्रा को प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं इन दोनों को वापस से किया प्रधानमंत्री का अधिकार होता है ये कोई राजनीतिक उसका ऊपर मैं टिप्पणी नहीं करूंगा ये प्रधानमंत्री का अधिकार होता है और प्रधानमंत्री अपॉइंटमेंट करण् हजारे जागे मैं अण्णा अभिनंदन करलचल ती अज पवारान्च बाबती याबद्दल मी अण्णा हल्ले अण्णा बोलले अण्णांनी पत्र लिहिलं याबद्दल मी अण्णांचं आभार मानतो अभिनंदन करतो पण या महाराष्ट्रामध्ये फक्त शिखर बँक घोटाळा झालेला नाही गेल्या दहा वर्षामध्ये या राज्यामध्ये आणि देशामध्ये घोटाळेच घोटाळे झालेले आहेत अण्णांनी खरं म्हणजे इलेक्ट्रॉनल बॉन्डचा घोटाळा जो दहा हजार कोटी त्याच्यावर सुद्धा अण्णाने आवाज उठवायला पाहिजे ज्या भ्रष्ट मार्गाने नरेंद्र मोदींनी निवडणुका जिंकल्या त्या देशामध्ये अण्णासाहेबांनी त्याच्यावरती आवाज उठवायला पाहिजे ईडी आणि सीबीआयचा गैरवापर करून जी खंडणी गोळा केली जाते है या महाराष्ट्रात आणि देशात आणि ती खंडणी भारतीय जनता पक्षाच्या तिजोरीत जाते अण्णाने त्याच्यावरती आवाज उठवायला पाहिजे आय एन एस विक्रांत घोटाळा विक्रांत युद्ध नौका वाचवण्याच्या नावाखाली कोट्यावधी रुपये या मुलुंडचा नागड्या पोपोटलांनी गोळा केले आणि त्याच्यामध्ये सुद्धा क्लोजर रिपोर्ट दिला जातोय किंवा ती तपास थांबवला जातोय चोरांना वाचवण्यासाठी अडतीस कोटीचा घोटाळा आणि सरकार त्याला संरक्षण देत आहे त्या घोटाळ्याला अण्णा हजारे यांनी आय एन एस विक्रण विक्रांत वाचवा घोटाळा तो झाला कोट्यावधीत त्याच्यावरती सुद्धा आवाज उठवायला पाहिजे अशा अनेक घोटाळे महाराष्ट्रामध्ये झालेले आहेत मुख्य म्हणजे एकनाथ शिंदे असतील आणि त्यांचे चाळीस आमदार अजित पवार आणि त्यांचे चाळीस आमदार ह्यांच्यावर ईडी सीबीआयने जे खटले दाखल केले होते आणि ते भ्रष्टाचारी सगळे लोक भाजपात गेले आणि त्यांचे खटले मागे घेण्याचा प्रयत्न सुरू आहे अण्णांनी त्यांच्या क्लोजर रिपोर्टवर सुद्धा आवाज उठवायला पाहिजे बघा ते काय त्यांचं काय दुखावलं वगैरे त्यात मला पडायचं नाहीये संघाला या देशाच्या लोकशाहीची सभ्यतेची राजकीय सभ्यतेची संस्काराची चिंता असेल तर आर एस एस न पडद्यामागे राहून अशा प्रकारे प्रवचन न जोडता या देशाच्या जनतेला दिशा द्यावी आणि मला पूर्ण खात्री आहे आर एस एसने ठरवलं तर मोदींचं अहंकारी सरकार सत्तेत पंधरा मिनिटे राहू शकणार नाही त्याचा अर्थ असा आहे की नरेंद्र मोदींचं सरकार त्यांना पाडायचं आहे आणि अहंकाराचा पराभव करायचा आहे भारतीय जनता पक्षाचं सध्याचं सरकार जे आहे मोदीचं अहंकारी सरकार त्याला सुरुंग लावण्याचं काम जर त्यांची मातृसंस्था करत असेल तर ते राष्ट्रीय कर्तव्य पार पाडतायत असं मी मानतो की लोक आहेत कोणता निरेटिव्ह आम्ही कोणताही नेरेटिव्ह सेट केला नाही नरेंद्र मोदींचा आणि फडणवीस यांचा खोटारडेपणा आम्ही लोकांसमोर आणला आणि लोकांनी तो मान्य केला चारशे पार केल्यावर जागा जिंकल्यावर आम्ही संविधान बदलू आम्ही म्हणालो नाही तुमचेच भाजपचे लोक म्हणत होते आणि त्या सगळ्यांचा पराभव झालाय ज्योति मिर्झा सांगत होती स्मृती इराणी सांगत होती अयोध्येचा खासदार ललन सिंग तेच सांगत होता आणि त्या सगळ्यांचा पराभव जनतेने केलेला आहे आपलं सरकार भ्रष्ट आहे हे सांगायला नॅरेटिव्ह कशाला पाहिजे देशभरातले सगळे भ्रष्टाचारी आपण आपल्या तंबूत घेतलेले आहेत महाराष्ट्रात घेतलेले आहेत अजित पवार भ्रष्ट आहेत की नाही एकनाथ शिंदे बरोबरचे चाळीस लोक भ्रष्ट आहेत की नाही हा अशोक चव्हाण आदर्श भ्रष्ट आहेत की नाही ना। हे फडणवीसांनी जाहीर करावं ना तुम्ही फडणवीस हे या राज्यातल्या राजकारणातले राज्यात खलनायक आहे विलन आहे मी वारंवार सांगतो या राज्याच्या संस्कृतीची वाट सभ्यतेची वाट ही देवेंद्र फडणवीस यांनी लावलेली आहे आणि त्याच्यामुळे आमचं त्यांच्याविषयीचं जे भांडण आहे ते कायम राहील मग पहिले बी काय नाही बात नाही बात नाही आहे महाराष्ट्र की राजनीति में एक सभ्यता हमेशा रही है पॉलिटिकल कल्चर रहा हमारा <coughs> सभ्यता रही हम हमारे विरोधी जो भी हो उनको गलत इल्जाम में कभी फंसा कर उनके फैमिली को कभी हमने तकलीफ नहीं दी जब से देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्र के राजनीति में उनको जो तो पद मिला मुख्यमंत्री पर उसके बाद उनकी उनसे एक दो गैंग बनाई पॉलिटिकल अंडरवर्ल्ड गैंग उसमें ईडी और सी सिबे, बी जैसे लोग भी शामिल है पुलिस शामिल है उनको मिलकर ये लोगों ने इस महाराष्ट्र की सभ्यता को खत्म किया है और सभी भ्रष्टाचारी को अपने साथ लेकर इस राज्य को बदनाम किया है चलो तो थैंक यू सर तो एक सवाल देवेंद्र फडनवीस का ये भी कहना है कि इस लोकसभा चुनाव में यूपीपी को जो है वो तो मराठी लोगों के वोट नहीं मिले हैं तो किसके मिले आपको मिलेगा आपको मिले लाखों लाखों होट मिले हैं लाखों लाखों वो तो किसके होट है यहाँ क्या साउथ अफ्रीका श्रीलंका ईरान इराक से लोग आकर यहाँ होट करते हैं क्या इस मुंबई में मराठी आप जाकर धारावी में किसके होट मिले धारावी की आप देखिए गिरगांव में देखिए दादर में देखिए भांडुप में देखिए जहां जहां हमारे लोग जीते हैं या कम मार्जिन से हारे हैं वहां तो सब मराठी ही मराठी है जिनको होट का अधिकार है उसने हमको होट दिया है आप लोगों को जो जीत है वो सीधी तरीके से पारदर्शक जीत नहीं अमूल कर की चोरी की आपने अमूल कर, हमारी जीत स्पष्ट है निर्णायक है और इस राज्य के सभी जात धर्म के लोगों ने हमको होट किया है चाहे मराठी हो चाहे मुस्लिम हो चाहे क्रिश्चियन हो चाहे पारसी हो चाहे गुजराती हो सभी ने महाराष्ट्र में ताकि वायनाड से प्रियंका गांधी को भी चुनाव लड़ने की बात कांग्रेस अच्छी बात है हम स्वागत करेंगे वायनाड से कोई गांधी परिवार से चुनाव लड़ता है तो वहां के लोगों का सम्मान रहेगा तो हमेशा राहुल जी को जिताया है तो गांधी परिवार के साथ केरल का एक अलग रिश्ता बना है सर आपसे तर... सवाल जानना चाहेंगे विधानसभा चुनाव के लिए सबने अब किस तरीके की प्रक्रिया सामने आई आप लोगों की तरफ ऐसी सीएम का पद किस मिलने वाला है उद्धव ठाकरे बने रहेंगे क्यूँकी कांग्रेस लगातार ये दावा कर रही है की हमारी तरफ भी सीएम ठीक है चुनाव होने दो चुनाव होने दो बात ऐसी है भाई चुनाव होने चुनाव की घोषणा नहीं हुई हम चुनाव जीतेंगे और बाद में निर्णय लेंगे लोक सेवक को अहंकार नहीं होना चाहिए लोक सेवक को अहंकार नहीं होना चाहिए लेकिन 10 साल में हमने देखा इस देश में सिर्फ अहंकार ही अहंकार है अहंकार है ईर्षा है बदले की राजनीति है मिस यूज ऑफ पावर है और ये सब बीजेपी की मातृसंस्था आर एस देखता रह गया दस साल में हम सभी लोगों ने आर एस से बहुत उम्मीद रखी थी आरएसएस के लोग प्रमुख तो लोग निर्भयता से सामने आएंगे और ये बदले की अहंकार की राजनीति को रोकने की कोशिश करेंगे ये इस देश की जनता की उम्मीद थी हमारे जैसे जो विपक्ष के लोग हैं उनकी भी उम्मीद थी लेकिन ये नहीं हुआ जब आपातकाल आया था 1975 में इंदिरा जी ने तो बाला साहेब आरएसएस आर के सरसंघ चालक थे और सरसंग चालक ने उस तानाशाही को उस वक्त विरोध किया था और उनको जेल में डाला गया था या हम भूल नहीं सकते इस देश के लोकतंत्र बचाने में आरएसएस के कुछ नेताओं का हमेशा योगदान रहा है वो जेल भी गए लेकिन 10 साल में हमने बहुत विपरीत देखा जरूर अहंकार को अगर किसी ने रोका है जनता ने रोका है अहंकार की राजनीति को जनता ने रोका है हमें यह अपेक्षा है अरे से से। आने वाले दिनों में आपका यही रुख रहेगा और जो सत्ता पर बैठा है अहंकार की शिरोमणि आप उनको जल्दी ही उस सत्ता से दूर करने की कोशिश करेंगे हमें विश्वास है कि आप कर सकते देखिये देवाचा न्याय काय असतो आम्ही जनतेला जनार्दन म्हणतो जनता जनार्दन यही भगवान है यही लोकतंत्र का भगवान है सब कुछ है